अबे कल्लू, अंडे को सिर्फ पेंट ही करना है। देख बेटे, तेरे भाभी को क्या ही पता चलेगा। चंपा, अंडे ले आया मैं। अबे साले, इतना टाइम लगता है क्या अंडे लाने में? अरे बाप रे। अरे चंपा, तुम इन्हीं अंडों को क्यों फोड़ रही हो? घर पे एक भी अंडे नहीं है, इसलिए इन्हीं को फोड़ रही हूँ। अबे साले, अंडा है क्या फटता रहिए। बेचारे को फिर से घर के बाहर निकाल दिया। मैं जा रहा हूँ, घर छोड़ के जा।